हेलो दोस्तों, मैं अशोक यादव आपके लिए आज एक नई जानकारी अपडेट करने चल रहा हूं। जैसा कि आप लोग घर में प्लम्बरिंग कराते हैं तो सबसे पहले आपको प्लम्बर ये बताता है कि आपको यूपीवीसी कराना है या सीपीवीसी करवाना है। तो आपको सबसे पहले मैं यह बता दूं कि यूपीवीसी सीपीवीसी में मेन डिफरेंस क्या होता है। यूपीवीसी वाइट होता है जैसा कि आप देख रहे हैं, सीपीवीसी येलो कलर का होता है। सिंपल सा है, आज के बाद आप कभी नहीं भूलेंगे। सीपीवीसी मतलब पीला होता है, यूपीवीसी मतलब सफ़ेद होता है। ओके, बाय बाय।